नमस्कार एटीवी ओडिशा लाइव टॉप 10 न्यूज को स्वागत करुछि मु रोजाली। तारिफ प्रसंग में मोदी मूल्यचाल 13 वर्ष पर अमेरिकार उपराष्ट्रपति 4 दिनिया भारत गस्त व्यवसाय प्रतिरक्षा और शिल्प नहीं मोदी और भांस मध्य होईछि आलोचना। पुणी पदारे पड़ा बीजेडी कड़ी संजय को घेरिले अमरेश समर्थक राज्य परिषद सदस्य को नहीं बीजेडी विद्रोह। साउथ सुपरस्टार महेश बाबू को ईडीर समन रियल इस्टेट सहित जड़ित मनी लैंडरिंग मामला समन एप्रिल 27 तारिख हैदराबाद स्थित ईडी कार्यालय में हाजर होगा दिया निर्देश। आज सकाळु पुणी घटिछि आउ एक दुर्घटना। पेट्रोलिंग बेले पीसीआर को चापिदेला हाइवा दुर्घटना रे आखि बुझिछंती दुई पुलिस कर्मी। पुणी कोटियारे पसिलाणी आंध्र कोटियारे सक्रिय होइछंती आंध्र एजेंट। तीन सीमांत ग्रामवासी पूर्वतन उपमुख्यमंत्री द्वारस्थ होइछंती। कड़ लेउटाउछि बालेश्वर राजनीति बीजेडीर गोष्ठी कंदल चर्चा बढ़ाइछि। आगु पंचायत और पौर निर्वाचन आसुथिबारु अंटा भिड़िलेणी तीन प्रमुख दल। रायगड़ा हाटपदा साहिरे अभावनीय घटना गुणी गारेडी सन्देह व्यक्ति को संघबद्ध आक्रमण व्यक्ति को पिटी मारिदेले उत्त्यक्त लोक। 10 ग्राम सुना मूल्य 99,800 टंका जीएसटी मिसला परे सुना दर पार करिछि लक्षे। विश्वर अर्थनैतिक अस्थिरता जोगु सुना रूपा दर आकाश छुआ। 6 वर्षरु खेलुछंती क्रिकेट 17 वर्षरे कले आईपीएल रे डेब्यू। चेन्नई विपक्ष रे डेब्यू करबा परे एबे समस्तक नजर रे आयुष। सकाळु सकाळु कलबल करछि ताती पश्चिम ओडिसा रे निया वर्षा 8:30 रे 34 टपिला पारद। अधिक खबर अपडेट पाई आम चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करने को भूलिबेनी।